I think I'm time. Hi everyone. Hello Deepak. Jai Hind. Am I audible? I'm good. If somebody can say wave or say that I'm audible, then it will be good. Hi Lalit. Oh, that's great. So I've just spoken with Vivek also, Major Vivek. He will be joining shortly. Like me, he is also a novice when it comes to Insta Live and other. And I told him that, you know, how to join. If he is not able to join, then I will have to, you know, drop again and then again invite him. And let him know how to join, but I'm sure he will figure it out. Otherwise, lockdown is going miserably good. Enjoying, you know, in life, if you have life throws lemon on you, just make lemonade out of it. So that's what we are trying to do. And let's see. Yeah, get a tequila also. Don't worry, Lalit. You are in a dry state. I am not. Yeah. Don't worry. I will get live. So Vivek is here, was saying I'm not able to get live. Vivek, yeah, there. The same rugged look, the same. Arre, what's happening in this world, yaar? Ye ho kya rahe duniya mein? Kahan bula liya mere ko tune, yaar? Same look, Vivek. You lived with it. Sorry. Kya bolte? Can you hear me, see me, whatever? Can you? Ekdam. Live, loud and clear, bhai. Loud and clear. Strength 5. So, yes, na, strength 5. Ha. If you can switch off the light behind you, na, or if you can turn something because that light is okay. Okay. Yeah. Got. Just give me a minute. पहले तो मैं जनता को बोल देता हूँ. जनता देख लो, भाई. विवेक भाई is there. Major Vivek is here, and he is as human as he can be. वो ही डाडी, वो ही इंसान. So he is not a superhuman. He is not a superman kind of a person. Normal human being with normal looks. You know. Hey, sorry. I was just telling the viewers that dekho bhai, Vivek is as human as he can be, like you and me. Though absolutely, he is from his background and his you know, things is something beyond people may not be, you know, can imagine. So maine kaha, you know what had happened is lot many people have been asking me what's at SF, paras and all, and I thought, okay, why not start from, you know, something for bringing someone, people from our own fraternity, from our own regiment, and who better to start than you, Vivek? There are many legends. I will say there are many legends within the regiment also. I will, because we have got 1 hour quick. We started little late, but let's start the talk, Vivek, first. So what I will ask, if you can give little bit about, you know, when you joined, you know, you are from NDA, which con and all, and how did you land up in NDA first? Was there anything specially what you did had to do to clear your CDS or SSB and NDA entrance and all? Just quick one. Achha, so the thing is, kya bolte hain, very early on in life, it was circumstances of life were such that I had to take on the responsibility of my mother, right?
तो मेरे को पता था भाई क्या बोलते हैं 12वीं के बाद यू नो आई हैव टू स्टार्ट आइदर बिकम इंडिपेंडेंट और स्टार्ट अर्निंग मनी, वन ऑफ द टू. एंड आई वाज इंटरेस्टेड इन फौज एंड एनडीए वाज द वे टू गो. एंड मेरे को एंड आई आई वाज नॉट वेरी गुड एट स्टडीज बिकॉज आई कुड नॉट सिट एंड स्टडी. सो बट एनडीए के लिए क्या बोलते हैं दैट इज द ओनली एग्जाम आई एवर स्टडीड फॉर इन माई लाइफ. एंड आई डिड वेल, आई क्लियर इट, आई लैंडेड अप इन एनडीए. आई वॉज इन फॉक्स ट्रॉट स्क्वाड्रन. आई ज्वाइन एनडीए 1997, जून 1997. हाँ एंड क्या बोलते हैं एनडीए एनडीए है. एंड थ्री थ्री एंड आई ब्रोक माई लेग इन एनडीए एंड आई लॉस्ट 6 months देयर. एंड एड अ बाइक एक्सीडेंट बेसिकली ऑन लीव. तो आई एनडीए वॉज 3.5 years एंड देन आफ्टर दैट तो बाय द टाइम एनडीए वॉज हैपनिंग तो यू नो आई सॉ सम ऑफ माई इंस्ट्रक्टर्स. पैंगिंग सर वॉज आर इंस्ट्रक्टर, हेमंतो पैंगिंग. तो हाँ तो पैंगिंग सर को I देखा could bring होगा them यार also. ये ठीक है. I saw Gil sir. अच्छा ओके अच्छा ओके. तो आई सॉ पैंगो सर एंड आई सेड कि यार यू नो लाइफ में कुछ करना है फौज में तो यही करना है और कुछ नहीं करना है ना. तो दैट्स वेयर इट केम इन टू माई हेड. एंड इट वॉज ऑल्सो अ वेरी प्रैक्टिकल थिंग ऑल्सो कि अटैक एंड डिफेंस की एक्सरसाइज चलती है एनडीए में ना. देर इज वन पार्टी इज अटैकिंग ऑन अ हिल फीचर एंड वन पार्टी इज डिफेंडिंग इट. तो आई वॉज पार्ट ऑफ द अटैकिंग पार्टी. तो अटैकिंग पार्टी में वो प्लेटून रॉड्स में खड़ा कर देते हैं एंड देर सब इमेजिनरी माइंड फील्ड इन फ्रंट ऑफ यू एंड यू हैव टू वॉक थ्रू दैट माइंड फील्ड एंड देर इज मशीन गन फायर एंड ऑल ऑफ दैट. एंड लोग मरते रहते हैं एंड फाइनली यू रीच द हिल एंड यू यू नो रश इट एंड टेक इट एंड वॉट एवर. तो मैं ये देख रहा था ये सब कुछ, मेरे को लगा दिस इज सो स्टूपिड, यू नो इट्स स्टूपिड. इससे अच्छा तो हम पैराशूट से ऊपर से आते और ऊपर से गोली मारते हुए नीचे आते. तो हाँ सो आई थॉट यू नो इफ यू आर गोइंग टू डू एनीथिंग इन लाइफ वॉट एवर यू आर गोइंग टू डू एंड यू नो यू चूज योर प्रोफेशन वॉट एवर इट मे बी यू चूज द बेस्ट. ठीक है यू चूज द बेस्ट. इफ यू आर गोइंग टू वॉर गो टू वॉर विद द बेस्ट. गो टू वॉर विद द बेस्ट गाइज. गो टू वॉर विद द बेस्ट इक्विपमेंट. गो टू वॉर विद द बेस्ट ट्रेनिंग. गो टू वॉर विद द बेस्ट मैंडेट. ठीक है तो SF फॉर मी वॉज द बेस्ट थिंग टू डू इन कॉम्बैट. अगर लड़ाई में जाना ही है मारकाट ही करना है तो फिर स्पेशल फोर्सेस से ही करेंगे लाइक दैट. सो दैट वे दैट वॉज द लॉजिक. And how difficult it was, like you said that you had broken your leg. Okay, so you know, not many people have this curiosity, and we have seen that provision, you know, making through paras, it's the provision is not easy, and physical fitness is, you know, being at the supreme of your physical fitness is one of the simplest thing which is part of the provision, easiest thing and the simplest thing to be part of the provision. There are many said and not said things which are there. जो प्रोविजन में हमारे होती है विच आर एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू एंड वेट यू वेन यू आर ग्रिल्ड थ्रू दैट पीरियड. सो हाउ डिफिकल्ट इट वॉज यू नो टू मेक योर माइंड दैट ओके आई एम इंजर्ड मेरा लेग ब्रोकन है आई हैव कम आउट ऑफ द एकेडमी एंड देन यू नो स्टिल विद दैट मोटिवेशन वॉज इन योर माइंड कि नहीं आई विल मेक इट देयर. सो ओके एवरीबडी इन माई कोर्स थॉट इन माई कोर्स मेट्स थॉट कि ये तो कर लेगा. दे ऑल थॉट दैट ठीक है आई हैड अ रेपुटेशन और व्हाटएवर ये तो कर लेगा. बट इन माय माइंड आई ऑलवेज फेल्ट कि आई विल नॉट गेट सिलेक्टेड. आई फेल्ट आई विल नॉट गेट सिलेक्टेड बिकॉज द यूनिट दैट आई वाज गोइंग टू जॉइन द यूनिट आई हैड वॉलंटियर्ड फॉर इट वाज 9 Para SF एंड 9 Para दैट टाइम 9 Para Commando राइट. सो 9 Para Commando और SF एट दैट टाइम हैड अ वेरी सिंपल साइलेंट रेपुटेशन कि ये इट इज अ गोस्ट बटालियन. ये भूतों की पलटन है यहाँ भूत रहते हैं. ठीक है दैट वाज अ रेप्यूटेशन. इट वाज तो मतलब हम लोग तो नॉर्मल इंसान है कहां से भूत भूत के पलटन में चले जाएंगे है ना. सो दैट थिंग वाज देयर बट आई डिड नॉट माय डिसीजन ऑफ वॉलंटियरिंग फॉर स्पेशल फोर्सेस वाज नॉट बेस्ड ऑन वेदर आई विल सक्सीड और फेल. इट वाज बेस्ड ऑन दिस दैट दिस इज व्हाट आई विल ट्राई आई विल डू. इट इज
ठीक है. सो आई डिड नॉट टेक द स्टेप ऑफ वॉलंटियरिंग फॉर स्पेशल फोर्स. आई वॉन्टेड टू ज्वाइन स्पेशल फोर्सेज. आई हैड अ लॉजिक, आई हैड द इमोशंस, आई न्यू फिजिकली, आई हैड व्हाट यू नो आई कुड डू, आई न्यू. एंड क्या बोलते हैं, बट सक्सेस और फेलियर, वेदर आई विल सक्सीड, आई विल गेट सिलेक्टेड, इफ आई डोंट गेट सिलेक्टेड, यू नो वॉट पीपल विल थिंक, दिस दैट वट एवर, वट विल आई डू इन लाइफ, ये सब, दैट वॉज नॉट दैट वॉज नॉट On these thoughts, I did not base my decision. My decision was simple कि ये करना है बस, इसके बाद देखेंगे. Yeah. So like no, that. So I think so. There is a very great message what you have sent is that you know always aim for the best in life. There are no shortcuts and till the time you don't have that confidence and believe and you don't your you know expectations you don't set right your expectations you won't get the best. So I think so. It's for us you know nine para was you know. भूतों वाली पलटन है और यहाँ पर इंसान नहीं, यहाँ पर वो रहते हैं. तो देन आई वांट टू ब्रिंग अनदर क्वेश्चन एंड पीपल हैव आस्क्ड मी यू नो व्हाई नाइन इवन भूतों वाला पलटन है जस्ट बिकॉज इट वाज वन ऑफ द मोस्ट ड्रेडेड दैट यू टुक इट एज अ चैलेंज और यू एडमायर समथिंग दो पेंगुइन्स वर देयर. इफ आई हैड द ऑप्शन आई वुड नॉट हैव वॉलंटियर्ड फॉर नाइन. आई वांटेड टू पहले बता रहा हूँ कि वो मेरे को तो लगा था सिलेक्ट ही नहीं होंगे. हाँ, आई वांटेड टू वॉलंटियर फॉर स्पेशल फोर्सेस एंड आई वांटेड टू वॉलंटियर फॉर वन पैरा स्पेशल फोर्सेस. ठीक है. हाँ, बट एंड आई वाज फिटिंग इन दैट ऑर्डर ऑफ मेरिट आल्सो. ठीक है. तो हम लोग ने आपस में डिसाइड कर लिया था कि ये नाइन के लिए जाएगा. हर्षन रामचंद्रन, गॉड ब्लेस हिज सोल, ही इज नो मोर. हर्षन वाज सपोज टू जॉइन नाइन पैरा एसएफ, आई वाज सपोज टू जॉइन वन पैरा एसएफ एंड सो एंड सो फोर्थ. हम लोग ने सबने डिसाइड कर लिया था आपस में. बट देन देयर दिस वन यू नो क्या कहते हैं उसको, वो फ्री टिकट एक आती है ना बीच में. तो हाँ, दैट सो दिस देयर वाज अ कोस्टमेट, ही केम इन एंड ही टोल्ड मी कि जेकब he was below in merit but he came and told me Jacob you won't get one para SF. I have already done the jugaad. So he said tu dekh le apna tujhko kya chahiye. One very close to our heart and I just want to you know divert from our discussion. You brought name of Harshan, you know. People may not be knowing you know Captain Harshan Ashok Chakra, for us one of our beloved, one of you know I will say a superhero. I have seen him very closely only when we were there in Agra together, and you have done training academy, and you know Harshan how humble a person can be, and still how you know focused mind he was there. Something which you want to tell our audience or people who are there that what Harshan was all about, Captain Harshan Ashok Chakra. I don't want to take out that Ashok Chakra from his you know what he has earned posthumously. Something and how you felt when he was not there with us. तो ये अशोक चक्र है ना, अशोक चक्र की वैल्यू, इट इज अ मेडल और इट इज व्हाट, इट्स वैल्यू इज गिवन क्रिएटेड बाय ह्यूमन बीइंग्स, है ना. तो व्हेन सो अशोक चक्र की इज्जत बढ़ी है हर्षन को मिला है तो. करेक्ट. हर्षन की इज्जत नहीं बढ़ी है, अशोक चक्र की इज्जत बढ़ी है. वो बंदा बहुत तगड़ा था. हर्षन वॉज ए जेंटल जायंट, वेरी हाईली इंटेलेक्चुअल ह्यूमन बींग. इनफैक्ट आई विल टेल यू समथिंग, मेरे जितने दोस्त थे स्पेशल फोर्सेज में, मतलब हु आई थॉट एज इंटेलेक्चुअल एंड एडवांस्ड ह्यूमन बीइंग्स, स्पिरिचुअल ह्यूमन बीइंग्स, ऑल ऑफ देम डाइड. तो जितने जितने ये ठुके, मोहित मोहित वेंट, बड़े हर्षन वेंट, क्या बोलते हैं, बहुत है. ठीक है, ऐसे ऐसे करके ऑल ऑफ दीज गाइज हैड नेक्स्ट लेवल ऑफ spirituality in them, next level of intellect. वो normal लोगों की तरह नहीं सोचते थे. So it was kind of a thing. I thought कि you know भगवान जिसको ज़्यादा चाहता है उसको जल्दी बुला लेता है वाला kind of a thing. They had already advanced. They had come to learn only one or two things on earth. They learned it and they left. ठीक है. So like and Harshan was actually one of the best human beings I met in my life. He was a combination of extreme physical strength, extreme mental strength, extreme humbleness, a big, large heart. He was a matlab, he was a demo. No, I will second it without any doubt in life. If whatever you said about Captain Harshan is right. So now coming back, you know, thanks for, you know, making me nostalgic and taking me back to Harshan and the memories.
I've seen and what you are doing now in life, you know, when it comes to claw, conquering land, air, water, you know, water about in life, always adventure and, you know, had been close to your heart, you know, not being SF. I think, you know, that is there. How was your first experience when you did your free fall? I will come back to, you know, SF and all. How was your first experience about, you know, doing the free fall, you know, being suspended in the air and all? So I had a very, very bad experience in my free fall. So, so kya tha ki, you know, I don't know how the audience is going to take to it, but whatever I'll tell you truth only. Okay. Correct. So whatever I won't tell you, I won't tell you. Rest, I'll tell you truth. So thing is, yaar, ki, we were the first course when I started combat free fall course. Firstly, I'll tell them what is combat free fall. Many of them won't know. So, combat free fall is a specialist intervention technique. Basically, kya hota hai ki special forces have to reach the enemy by any means, land, sea, or air. We have to enter into enemy territory, penetrate inside, destroy or surveil the target or whatever, and fall back. Right? तो जमीन से हम माउंटेनियरिंग करके जाते हैं या पैदल जाते हैं, है ना, पानी में हम अंडर वाटर डाइविंग करके जाते हैं और हवा में हम स्काई डाइविंग करके जाते हैं. ठीक है, तो यू आर कैरिंग योर फुल बैटल लोड, यू जंप आउट, यू नो, देर आर टू डिफरेंट टेक्निक्स, देर समथिंग कॉल्ड हे हो, देर समथिंग कॉल्ड हेलो. हाई एल्टीट्यूड, हाई ओपनिंग में आप, यू नो, 25-30,000 से जंप मारते हो, यू आर ब्रीदिंग ऑक्सीजन एंड यू जंप एंड यू पुल एंड यू फ्लाई अबाउट 30-40 किलोमीटर्स डीप इनसाइड एनिमी टेरिटरी. Do what the fuck you have come there to do and, you know, scoot. So that is hey-ho, and halo is you fall, you are over the target and you fall from high altitude, you're breathing oxygen again, but you fall directly over the target. As you are nearing the target, you open up, swoop down, hit, scoot. ठीक है, so that is halo, right? तो मैं इसका ये कोर्स कर रहा था और हुआ क्या कि इंडियन मैन्युफैक्चर्ड फ्री फॉल पैराशूट आ गए थे. ठीक है, सो यू वर द गमी पिग, यू वर द गनी पिग. या वी वर द गिनी पिग्स. ठीक है, एंड बिफोर दैट ऑल कोर्सेज वर बीइंग कंडक्टेड बाय यूएस मैन्युफैक्चर्ड पैराशूट्स, एंड उसका कट कॉपी पेस्ट करके इंडियन पैराशूट सिस्टम बना दिया था. एंड देयर इज समथिंग कॉल्ड अ साइप्रस. साइप्रस इज लाइक अ पेन ड्राइव, इट्स द साइज ऑफ अ पेन ड्राइव. इट इज फिटेड ऑन टू योर रिजर्व पैराशूट. And in case you are unconscious in air or something happens, there is an accident, it will automatically deploy your parachute. It will open your parachute, even if you are not in your senses, right? तो हमारे लिए साइप्रस नहीं था. It is illegal to jump without a Cyprus anywhere in the world. The instructor and the student both can be put in jail for jumping without it. ठीक है, पर हमारे लिए नहीं था साइप्रस. ठीक है, एंड व्हाट दे हैड डन इज, वो अपना पीपी के यू नहीं आता, पापा के यू, ऑटोमेटिक ओपनिंग डिवाइस होता है, लाइक अ ब्लडी बिग क्लॉक. हाँ, उसको सर पे मार दिया तो सर फट जाएगा ऐसे करके, लो बहुत भारी लोहे की चीज होती है. वो उन लोग ने मेन पैराशूट पे लगा दिया था. ठीक है, मेन पैराशूट पे लगा दिया था कि ये लगा तो दिया है हमने, साइप्रस की जरूरत ही नहीं है. तो मैंने उनको बोला ये तो मेन पैराशूट पे है, मेन पैराशूट तो मैं खोल ही दूंगा, पर मेन में फकअप हो गया तो रिजर्व कौन खोलेगा, है ना. मेन तो एक्सीडेंट फ्री फॉल में, फॉल में कभी नहीं होता, या तो पैराशूट खुलते टाइम होता है या लैंडिंग में होता है. मैंने, यार हैंडल तो मैं खींच ही दूंगा, तो रिजर्व कौन खोलेगा. तो नहीं नहीं ये वो करके, सो इट वॉज वेरी फिशी बिजनेस गोइंग ऑन बेसिकली. ठीक है, एंड द सेकेंड थिंग अबाउट इंडियन कॉम्बैट फ्री फॉल सिस्टम इज दिस, दैट क्या बोलते हैं, फर्स्ट डे फर्स्ट शो होता है. ठीक है, आपको बहुत ग्राउंड में पीटी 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 करा के मसल मुसल बना के, ठीक है, और उसके बाद आपको हवाई जहाज में चढ़ा देते हैं और सीधे ले जाते हैं ऊपर, है ना. जंप स्टार्ट फ्रॉम 6,000 feet. ठीक है, फ्री फॉल. तो हमारा इंडिया में सिस्टम बिल्कुल उल्टा है, हम नीचे से ऊपर जाते हैं, बाहर लोग ऊपर से नीचे आते हैं. बिकॉज लॉजिक इज, नया स्टूडेंट है, फॉल कर रहा है, स्टेबल होने में टाइम लगेगा, ये होगा वो होगा, थोड़ा एयर अवेयरनेस होगा, फ्री फॉल चल रहा है, तो ही हैज टाइम टू रिएक्ट, राइट. ही इज इन अ एब्सोल्युटली न्यू एनवायरनमेंट, राइट, ही हैज टाइम टू रिएक्ट. हम लोग नीचे से ऊपर शुरू किया हमने भाई 6,000 से, कि भैया जो है बाहर निकलते ही कर देना. ठीक है, एंड अब्रॉड इन ऑल अदर कंट्रीज
यू हैव लॉट ऑफ पीपल मस्ट हैव सीन जो सिविलियन में स्ट्रीट में स्काई डाइविंग जो चलती है, ठीक है, दे होल्ड यू एंड टेक यू आउट, धीरे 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 करके प्रोग्रेस करते हैं, पहले विंड टनल पे सिखाएंगे, फिर आपको यू नो दो इंस्ट्रक्टर ले जाएंगे, आपका पैराशूट डिप्लॉय करेंगे, चार पांच बार आप ऐसे जंप करोगे, और फिर धीरे धीरे करके एक इंस्ट्रक्टर चले जाएगा, फिर एक ही कूदेगा आपके साथ, फिर धीरे धीरे वो छोड़ेगा, 10-12 जंप के बाद एंड आफ्टर कपल ऑफ आवर्स इन द विंड टनल यू आर अलाउड टू जंप इंडिपेंडेंटली, राइट, बट नॉट लाइक दिस इन स्पेशल फोर्सेज, इन स्पेशल फोर्सेज इन इंडिया, ठीक है. सो इन इंडिया क्या कहते हैं, वी स्ट्रेट अवे हम लोग गए फर्स्ट डे फर्स्ट शो, हवाई जहाज ऊपर चढ़ा, दरवाजा खुल गया 6,000 पे, बोला लाइन अप गो अलोन, तो हाँ हाँ आउट, नो नथिंग, नो हेल्प, नथिंग, यू आउट. तो आई वॉज द सीनियर मोस्ट इन द कोर्स, तो सबसे पहले मुझे ही जंप कर रहा था. तो क्या कहते हैं, सो आई वेंट आउट, आई जंप्ड एंड आई हैड अ ब्लडी सेक्सी फॉल, सेक्सी फकिंग फॉल, मतलब स्टेबल, बिल्कुल मजा आ गया, ठीक है. एंड आई वाज फॉलिंग एंड दिस इज गुड शिट यार, इजी स्टफ, ठीक है. तो मैं ऐसे फॉल कर रहा था एंड आई वेंट फॉर द हैंडल पुल, वो हैंडल खींचने का टाइम आता है ना, तो आई वाज काउंटिंग 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 पुल, पुल गया, पुल निकला ही नहीं, हैंडल फंस गया, ठीक है. तो हैंडल फंस गया और क्या कहते हैं, वो निकला ही नहीं, एंड देन द टेरर हिट मी, राइट, यू आर गोइंग लाइक अ रॉकेट, यू आर फॉलिंग लाइक अ पीस ऑफ रॉक टुवर्ड्स द अर्थ, राइट. तो अब वो हैंडल नहीं निकल रहा है, तो उसका एक ड्रिल होता है, उसका ड्रिल होता है वेयर यू कोलैप्स योर पोजिशन एंड यू स्टार्ट हिटिंग योर अदर हैंड विद इट, मार मार के. तो मैंने मार मार के हैंडल निकाल दिया, ठीक है, हैंडल तो निकाल दिया, बट आई वॉज इन ए टंबल, सो द पैराशूट ओपनड अप एंड ऑल द रिगिंग लाइंस रैप्ड अप अराउंड माई लेग इन फ्री फॉल, ठीक है. तो मेरा पूरा हॉर्स शू हो गया, ठीक है, एंड फिर फ्राम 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 कुछ हुआ एंड पैराशूट खुल गया और मैंने जाके लैंड कर दिया. दैट वाज माय फर्स्ट जंप, नॉट अ वेरी गुड एक्सपीरियंस, ठीक है. दिस हैपेंड टू मी 3 times, फर्स्ट जंप, फोर्थ जंप, बाय द टाइम आई हैड रीच फोर्थ जंप, फर्स्ट जंप के बाद तो मैंने बोला यार ये सिस्टम तो ठीक नहीं है, ये तो मौत का कुआ है ये तो, ठीक है. तो आई थॉट कि यार यहाँ तो मरेंगे साला, ठीक है, बट यू आर को सीनियर दिस दैट एंड यू कैन नॉट बैक ऑफ. सो यू नो करतरा, सेकंड जंप वाज वेरी गुड, थर्ड जंप वाज सुपर एक्सीलेंट, बाय द फोर्थ जंप में मैंने डेल्टा उल्टा बनाना शुरू कर दिया था, आई स्टार्टेड मेकिंग डेल्टा प्री फॉल, हाँ, बाय फोर्थ जंप आई वॉज इन डेल्टा. एंड जिस जब मैं ये फोर जब मैंने डेल्टा बनाया था उसमें अगेन सेम प्रॉब्लम, हैंडल फंस गया, सेम वही मारपुर के निकाला, ये वो हॉर्सू हो गया, धड़ाम बड़ूम हुआ एंड आई गॉट आउट. 11 जंप आई वेंट अनकॉन्शियस इन फ्री फॉल, सेम थिंग हैपेंड, फ्री फॉल कर रहा था, बहुत सॉलिड जंप जा रहा था, इनफैक्ट मैंने बेट लगा रखा था उस दिन, वी कैरी दो अल्टी मास्टर होते हैं ना, तो मैंने अल्टी मास्टर पहन रखा था और एक और SF का ऑफिसर था, उसके साथ मैंने बेट लगा रखा था कि देखते हैं साला जो who's pretty more this thing, you know, कौन सबसे नीचे खोलेगा, last to deploy, ठीक है. तो वो चल रहा था एंड दैट डे तो मतलब बहुत सेक्सी जंप वंप ये वो, एंड आई मैंने काउंट किया कि अभी तक तो उसने खोल दिया होगा, इतना पास तो नहीं आएगा जमीन के, ठीक है. देन आई काउंटेड 3,000 more, 1,000, 2,000, 3,000, फिर खोला मैंने, खोला, हैंडल फंस गया, निकला नहीं बाहर, ठीक है. तो हाँ फिर ये बड़ा फिर तो मतलब सॉरी अल्टीमेट वो टेरर वाला सीन हो गया एंड आई मैनेज टू व्हाटएवर तोड़ फोड़ के मैंने निकाल तो दिया बाहर, बट इट वेंट इन वो टम्बल एंड माय नी स्मैश माय फेस एंड आई वाज अनकॉन्शियस एंड आई वाज आउट. लास्ट थिंग मुझे याद है वो जो हैंडल मेरे हाथ में था, जैसे माय नी स्मैश माय फेस दैट हैंडल माय बॉडी वेंट लूज and that handle my hand opened and that handle I saw the handle falling so that's the last thing I remember ki yaar ye to badi sala control item gum ho gaya ab niche ja ke dhoondna padega isko chalo that was an interesting story and an amazing story and I think so you are enjoying your adventure now with claw I'll just tell you so what happened was ki I landed up in hospital theek hai mera wo spinal injury ho gaya ye ho gaya wo ho gaya jo bhi hai 2 years I could not jump ठीक है. सो देन आई टुक 5 lakhs पर्सनल लोन फ्रॉम पंजाब नेशनल बैंक एंड आई वेंट टू थाईलैंड. आई वेंट टू थाईलैंड एंड आई डिड बड़ी स्काई डाइविंग देयर दवा आगे. तो बट दैट विल बी अ केक वॉक फॉर यू देन.
in नहीं आइलैंड. हाँ ठीक था, नाइस, इट वाज नाइस. या सो आई डू अंडरस्टैंड यू नो दैट पीपल आई कैन नॉट एक्सप्रेस और आई कैन नॉट टेल पीपल वॉट यू आर मेड ऑफ. एंड पंगे लेने का एंड पंगे एंड टेकिंग दोस पंगास एंड बीइंग ऑन ऑलवेज ऑन द एज हाउ क्लोज इट इज टू योर हार्ट. यू नो ओनली फ्यू हु हैव बीन नोइंग यू पर्सनली विल अंडरस्टैंड कि यू नो व्हेन इट कम्स टू विवेक यू नो इम्पॉसिबल इज नथिंग व्हेन इट कम्स टू स्पेशली यू नो दैट कीड़ा काइंड ऑफ अ थिंग. नाउ आई गॉट वन मोर क्वेश्चन व्हिच आई वांट टू से इज दैट कमिंग बैक टू योर आर रेजिमेंट एंड कमिंग बैक This guy स्पेसिफिक टू द just asked बैटल. the question. ये या श्रेष्ठ पांडे जस्ट आस्क द क्वेश्चन, हाउ गुड आर इंडियन स्पेशल फोर्सेस एज कंपेयर टू वेस्टर्न स्पेशल फोर्सेस लाइक सील्स. वी आर द फकिंग ओके बेस्ट इन द वर्ल्ड एंड देयर इज अ यस रीजन व्हाई. आई टेल यू व्हाई, आई टेल यू व्हाई. ऑन योर सी फ्लोर इज योर्स. या एस एफ इज अ फकिंग स्टेट ऑफ माइंड. ठीक है, इट डज नॉट, यू डोंट नीड टू वेयर अ यूनिफॉर्म और गो अराउंड किलिंग पीपल टू बी स्पेशल फोर्सेज और टू बी लाइक स्पेशल फोर्सेज और वट एवर. इट इज अ स्टेट ऑफ माइंड. इट इज सिंपली दिस दैट वॉट यू थिंक यू कैन डू इट, दैट्स ऑल. यार ये करना है बस. अब वो इट्स लाइक अ सेइंग, यू नो, कि कर्म वो करो जो करना ही फल लगे, है ना, करेक्ट है ना. कर्म वो करो जो करना ही फल लगे, उसके बाद क्या होगा वो तो देख लेंगे. ठीक है, सो एज फार एज आर स्पेशल फोर्सेज कंसर्न, फैक्ट्स, वी हैव हैड टू इंटरनेशनल स्पेशल फोर्सेज कॉम्पिटिशन कॉल्ड एयरबॉर्न अफ्रीका, राइट. एयरबॉर्न अफ्रीका में स्पेशल फोर्सेज फ्रॉम अक्रॉस द वर्ल्ड कम एंड कॉम्पीट एंड वी हैड देम ऑलो टीम ऑल एट आउट एंड टू ऑल ओवर. टू टू टीम्स फ्रॉम ईच कंट्री पार्टिसिपेटेड, टीम ए एंड टीम बी. एंड एट द एंड ऑफ दैट कॉम्पिटिशन ऑफ स्पेशल फोर्सेज, टीम बी ऑफ इंडिया वॉज फर्स्ट, टीम ए ऑफ इंडिया वॉज सेकेंड. ठीक है, तो अनदर थिंग आई टेल यू, वी डू अ लॉट ऑफ, जो ऐसा नहीं है, दे आर नॉट फक ऑल. ठीक है, नेवी सील्स आर गुड, ठीक है, एसएएस आर गुड, स्पेक्सनाज आर गुड, है ना, GSG-9, ये वो बहुत सारे, एवरीबडी इज गुड, राइट. बट दे ऑपरेट इन दे हैव देयर ओन स्टाइल ऑफ ऑपरेटिंग. ठीक है, उनका उनका मैकेनिक्स अलग है, हमारा मैकेनिक्स अलग है. बट मैकेनिकल एज फॉर, या देखो, टेक्नोलॉजी के साथ तो आदमी बहुत कुछ कर सकता है, बट स्पेशल फोर्सेस वो आदमी है जो निहत्थे हाथ भी कुछ भी कर जाए, राइट. सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन अस एंड देम. आर गाइज विद नथिंग, बड़ी वेपन नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, आप हमें पहाड़ों में फेंक दो, पानी में फेंक दो, साला समुद्र में फेंक दो, बर्फ में फेंक दो, हम साला सरवाइव कर जाएंगे और थोक भी देंगे. ठीक है, तो दैट इज द बेसिक डिफरेंस. उनको क्या चाहिए, उनको हेलीकॉप्टर चाहिए. ठीक है, उनको जो 40 किलोमीटर जाना है हेलीकॉप्टर में जाएंगे, एनीथिंग अबव 7 किलोमीटर दे विल फ्लाई. ऑलराइट, करेक्ट. ठीक है, दे आर नॉट कंफर्टेबल विद अनसर्टेनिटीज. दे आर दे नॉट आर नॉट कंफर्टेबल दे विद द नॉट आंसर ऑफ अनसर्टेनिटी. एवरीथिंग. एब्सोल्युटली, नीड एंड आंसर. स्पेशल फोर्सेस तो अनसर्टेनिटी है भाई, एवरीथिंग इज अनसर्टेन. सो इवन इफ यू सी एनी ऑफ द मूवीज व्हिच दे एक्चुअली दे शो सो हाई अबाउट देम, बट वॉट एवर मूवीज इफ यू सी, यू से भाई हाले, सारा आंसर तो तुम्हारे पास है, सारा टेक्नोलॉजी तुम्हारे पास है, एंड देन यू ब्रैग अबाउट इट. ओनली थिंग इज वी डोंट प्रोजेक्ट. आई थिंक सो, एंड यू आर वेरी मच राइट दैट हेल ये. सो कमिंग बैक, एंड वॉट आई एम सेइंग इज, ये ऐसे ही नहीं हो जाता ना. एस एफ डज नॉट बिकम वॉट एवर यू आर टॉकिंग अबाउट, वॉट आर यू स्पीकिंग अबाउट, की वी आर यू नो अमंग्स द बेस्ट, आई विल से यू नो नॉट अ नॉच डाउन अबाउट एनीवन एल्स. So what is your routine like? People have been very inquisitive asking, sir, what are their SF routines? What is your life about so that you are there on the top? It's just not, ऐसे नहीं होता ना कि आज सोए और कल उठ गए और मैं बताता हूँ बने आपको. रहते हैं. I'll tell you. ठीक है, तो हमारे गेट, यू नो, हमारे गेट पे 1,000 लोग आते हैं सिलेक्शन के लिए. ठीक है, 1,000 पीपल कम फॉर सिलेक्शन. उनको गेट पे बताते हैं, फक ऑफ फ्रॉम हियर, पहले यू आर ऑल फेल, नोबडी, दिस इज नॉट अ सिलेक्शन सेंटर, वी आर नॉट गोइंग टू सिलेक्ट एनीवन. ठीक है, इट इज लाइक दैट. जो लोग, आधे लोग तो वहीं भाग जाते हैं. ठीक है, दे फक ऑफ दैट टाइम ओनली, कि बिकॉज वी आर नॉट जोकिंग, वी आर सीरियस, वी विल मेक योर लाइफ हेल. ओके, सो जो थोड़ा वॉनबी टाइप है, ये है, आइडियाज है, वो वहीं वहीं साइड हो जाते हैं. ठीक है, सीरियस, सम मोर सीरियस प्लेयर्स आर लेफ्ट. देन वी, व्हाट वी डू इज, वी शो यू व्हाट यू आर, दैट इज द जॉब ऑफ प्रोबेशन. वी शो यू व्हाट यू आर एंड व्हाट यू आर एक्चुअली केपेबल ऑफ डूइंग. वी टेक यू टू योर लिमिट्स. ठीक है, वो टूटते, जस्ट सॉरी, 1 सेकेंड. ना, यू आर देयर, यू आर देयर, यू आर देयर. आई एम देयर. या या.
Can you see me? It's freezed. It's freezed. Ek minute, let me. How do I do this now? You again, there is a join request. You have to just put it a join request again if you are out. ये कहाँ होता है? You drop a message. Yeah? Yeah, you're back. Sorry, even I don't know how it works. I am as no wise as you are. I also don't know. I searched, matlab wo kehte GD style mein, I gone back where you had written that message na Nirmit kahan se aana, I don't know. I clicked and I invited you again. You know, again, guys, can anyone tell how to bring him fast back on the live? I'm sorry. You were there. Now you were telling सो वी शो यू वॉट यू आर एंड क्या बोलते हैं धीरे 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 करके बंदे टूटते जाते हैं इतना एक्सट्रीम सर्कमस्टेंसेस डालते हैं कि बंदे की आत्मा बाहर आ जाती है ठीक है एंड दैट इज वॉट वी वॉन्ट टू सी बिकॉज स्पेशल फोर्सेज इज बिल्ट फॉर लाइफ एंड डेथ सिचुएशन दिस इज द लास्ट दिस इज द बॉडी वेन नो बडी एल्स कैन डू एनीथिंग इन दिस कंट्री वी विल बी कॉल्ड ठीक है एनीथिंग विच हैज टू बी एग्जीक्यूटेड कोवर्टली और इन क्लैंडेस्टाइन बताना है या बिना बताए कुछ करना है और कोई नहीं कर सकता तो हमें बुलाया जाता है ठीक है तो मतलब अगर हम फेल हो गए फॉर एग्जाम्पल लेट से दिस ओसामा बिन लादेन ऑपरेशन विच द नेवी सील्स डिड इमेजिन इफ दे फेल्ड व्हाट हैव बीन द ग्लोबल रिपरकशन ऑफ दैट पूरी दुनिया के सामने इनका मजाक हो जाना था नॉट ओनली वुड दे हैव नॉट किल्ड ओसामा बिन लादेन बट इफ दे हैड फेल्ड कि पहुंच गए पर ठोक नहीं पाए और उसके बाद साला बदनामी भी हो गई राइट इट इज अ ग्रेट स्ट्रेटेजिक वैल्यू फॉर द नेशन तो यू कैनॉट फेल व्हेन स्पेशल फोर्सेस गो दे कैनॉट फेल है ना सो वो कैसे होता है हाउ हाउ व्हाई हाउ डू पीपल नॉट फेल आत्मा से पता लगता है ठीक है सो पीपल आर क्रश्ड एंड ब्रॉट डाउन ब्रोकन डाउन टू दैट लेवल वेयर ही इज सर्वाइविंग ओनली ऑन द एनर्जी ऑफ हिज स्पिरिट दैट्स ऑल And that spirit is clearly visible. दिख रहा है कि बैंजेस की स्पिरिट ये है ठीक है एंड देन वी चूज ओनली दोज पीपल रिमेन हु वी चूज ठीक है और वही रुकते हैं वही रुक पाते हैं जो मतलब जिनको हम चुनते हैं ठीक है एट द एंड ऑफ द डे वी चूज हु वी वॉन्ट Yeah, and that's what it is. People say about, you know, people have heard about 100 kilometer and you know, that run, you know, this run. I say that is one of the most easiest thing what is expected to do you. You know, you will be tested in your provision, whether it is, you know, because in Discovery they had shown about, you know, 100 kilometer run and 4 night not sleeping. I think without sleeping in the provision, it is one of those tests which is the complete cycle of provision and I say that people that don't fancy about thing there are many things which you won't be you know you can we cannot tell you you won't understand till the time you are there been there done that why is and I'm very open and very frank even coming from the regiment then they say that you know 9 is the best why 9 is the best what makes it the best you know you are not there part of the organization it's there in your blood it's there everything but I will again ask why you know why it's that 9 is the best drills common sense hum log drama nahi karte hum kahin tv picture pe nahi aate hum kahin kisi aur ko batane ke usme nahi rehte ki hum kaun hai kya hai hame kisi bahar ki duniya se interest nahi hai our entire focus is on our job it is called professionalism हमें पता है कि बाहर बाहर की दुनिया में
ये ना उरी पिक्चर के बाद बड़ा बहुत तालियां बजी हैं, सडनली एवरीबडी वॉन्ट्स ओ स्पेशल फोर्सेस ये वो दिस दैट। भाई ये तो अभी हुआ है, इतने सालों से बहुत कुछ चल रहा था। एंड दैट इज द प्रोफेशनलिज्म ऑफ नाइन, दैट नोबडी हैज एवर नोन आउटसाइड की व्हाट द हेल डज दिस बटालियन डू, करेक्ट राइट? सो द ग्रेटेस्ट थिंग अबाउट और द रीजन व्हाई नाइन इज सो इफेक्टिव इज बिकॉज इट इज हाईली हाईली प्रोफेशनल। इट इज इंटरेस्टेड ओनली एंड ओनली इन इट्स टास्क एंड नॉट इंटरेस्टेड इन ग्लोरी और यूनिफॉर्म और बेरे और दिस और दैट। इट इज नॉट इंटरेस्टेड इन ऑल ऑफ दोज थिंग्स, दोज आर आउटसाइड थिंग्स। ठीक है, आप मेरे को आप शॉर्ट्स और टी शर्ट में भेज दोगे, मैं वही काम करके आ जाऊंगा जो मैं यूनिफॉर्म पहन के करूंगा। ठीक है, सो इट इज लाइक दैट। ठीक है, सो नाइन बेसिक थिंग इज सिंप्लिसिटी, वेरी वेरी सिंपल ग्राउंड थिंग्स, ग्राउंड थिंग्स। ठीक है, पहली बात तो हम बंदे को जो जब बंदा हमारे पास आता है, वी सिलेक्ट दैट गाय ऑन एंट्री, उसको ऐसा भूत बनाते हैं, ऐसा भूत बनाते हैं कि उसकी सच्चाई सामने आती है और उस सच्चाई को हम देखते हैं कि ये सच्चाई हमें चाहिए या नहीं चाहिए। तो एट सिलेक्शन वी चूज पीपल लाइक दैट। ठीक है, फर्स्ट थिंग, देयर इज सेकेंड थिंग इज वंस द पर्सन इज इन सिंपल थिंग्स। फॉर एग्जाम्पल वेन यू वॉक इन टू वेन आई वेंट फॉर प्रोबेशन टू नाइन पर आईएसएफ, गेट के अंदर घुसा, मेरे को दो चार गाली वाली पड़ी, जो कुछ भी होना था हुआ, है ना, वहीं से ही रगड़ा शुरू हो गया। स्ट्रेट अवे टू दी कोर्ट, माय फर्स्ट विजिट वाज टू द एडजुटेंट, सेकंड विजिट वाज टू द आर्मरी ऑफ द बटालियन, राइट? एंड आई वाज हैंडेड अ लाइव AK-47, लाइव। कोर्ट खोल दिया ना, बोला साहब अपना हथियार लो, सिलेक्ट योर वेपन एंड टेक इट, इट्स योर्स। तो मैं गया अंदर, मैंने एक वो बाकी लोग वो फोल्डिंग बट वाला AK ले रहे थे कि ये BPT भागते टाइम इजी होगा। आई टुक द वुडन स्टॉक AK, ठीक है, फिक्स फिक्स एंड फिक्स दैट या फिक्स बट AK, फिक्स बट लिया मैंने, वो रोमेनिया AK, रोमेनिया बोलते, वो टक करके चढ़ती अच्छी थी वो। एंड आई पिक्ड अप दैट वेपन एंड 6 months, 6 months दैट वेपन वॉज विद मी, इट डिड नॉट गो बैक इन टू द आर्मरी। आई यूज टू वेन आई वॉज शिटिंग आई इट यूज इन माई हैंड, वेन आई वॉज स्लीपिंग इट वॉज टाइड टू मी, वेन आई वॉज ईटिंग इट वॉज ऑन माई लैप, वेन आई वॉज रोलिंग इट वॉज बिटवीन माई नीज। ठीक है, दैट AK-47 नेवर लेफ्ट टचिंग माई बॉडी फॉर 6 months, 6 महीने वो मेरे बॉडी के साथ कॉन्टेक्ट में था, राइट? एंड दैट इज अ थिंग विच केम इन टू कॉम्बैट, इट बिकेम अ पीस ऑफ माई बॉडी, बट इट वॉज लाइक पॉइंटिंग अ हैंड, पॉइंटिंग अ फिंगर, जहां पॉइंट करूंगा गोली वहीं लगेगी। ठीक है, सो दिस इज अ ड्रिल, इट्स अ सिंपल ड्रिल। ठीक है, बाकी लोग करते होंगे, नहीं करते होंगे, नाइन में चलता है। ठीक है, अब तो क्या बोलते हैं, सो लाइक दिस दिस सिंपल सिंपल ड्रिल्स, एंड वी डोंट अंडर एस्टिमेट एनीवन। No, I ठीक totally है, agree, and Jacob, it is that you clear provision, you are part of the regiment, you are part of the battalion, but that is not the right, only remains. You have to always be there on, because I have seen cases where people have been shown, you know, the gate again. You come, you are their part, but if you are not a notch there, the regiment, the unit says that okay, please. एब्सोल्युटली, देर इज समथिंग स्पिरिचुअल अबाउट दिस क्वेश्चन। दिस थिंग इज कि क्या होता है ना, ये मौत का खेल है। ठीक है, आप घूम रहे हो, लोगों को ठोक ठाक रहे हो, आपके लोगों को गोली लग रही है, लोग मर रहे हैं, अपाहिज हो रहे हैं, बीवी बच्चे अनाथ हो रहे हैं। ठीक है, इट इज नॉट अ जोक। ठीक है, तो इन दिस इंटेंस इन्वायरमेंट एंड लगातार लगातार सालों साल, ठीक है, आई स्पेंड 9.5 years इन ऑप्स। ठीक है, टोटल आउट माई 14 years। तो इन दिस क्या होता है, हर रात को जब आप पहाड़ चढ़ रहे होते हो, शिकार पे निकले होते हो, हर रात को ये लगता है यार, पता नहीं कल सुबह का सूरज देखूंगा नहीं देखूंगा, पता नहीं देखूंगा नहीं देखूंगा। ठीक है, एवरी फकिंग नाइट फॉर सो मेनी इयर्स कॉन्स्टेंटली थिंकिंग दिस, आई डोंट नो यार, इफ नो इमोशंस, जस्ट प्रैक्टिकल थिंकिंग कि यार आज की रात पता नहीं क्या क्या होगा। रात को गोलियां चलती हैं भाई, लगती है लोगों को, पीपल हैव डाइड। ठीक है, सो मेनी ऑफ आवर फ्रेंड्स हैव डाइड। ठीक है, तो यू किल समटाइम्स यू गेट किल्ड। ठीक है, तो इट इज अ एवर एंड प्रेजेंट डेंजर, एवर एंड एवर प्रेजेंट डेंजर, एंड इट्स वेरी वेरी क्लोज, इट्स ऑलवेज ऑन योर फेस, कभी भी मौत आ सकती है, कभी भी।
ठीक है, नथिंग इज टेकन फॉर ग्रांटेड। तो रात को चढ़ रहे हो चढ़ रहे हो चढ़ रहे हो, सोच रहे हो यार पता नहीं कल सवेरे का सूरज देखेंगे नहीं देखेंगे, उसके बाद क्या हो तो वो तो बाद की बात है, आई डोंट नो इफ आई विल सी फर्स्ट लाइट, राइट। तो कॉन्स्टेंटली लिविंग इन एन एनवायरमेंट लाइक दैट, सम पीपल कांट टेक इट। क्या होता है कि आई वोंट से आई वांटेड, दे चेंज, है ना, पीपल गेट मैरिड, दे हैव चिल्ड्रन, है ना, दे प्रायोरिटीज चेंज, दे स्टार्ट थिंकिंग कि यार है ना, मैं मेरे को कुछ हो गया तो मेरे बच्चों का क्या होगा, इनका क्या होगा, इट्स अ बिग बिग थिंग, इट्स नॉट, है ना। वी हैव सीन पीपल हु हैव डाइड एंड लीविंग बिहाइंड टू स्मॉल डॉटर्स, यार मतलब अब उन बच्चों अनाथ हो गए यार वो, ठीक है, गांव के दो बच्चे हैं, बीवी है, अनाथ हो गए, दिस वन गाइज डेथ विल कॉज थ्री जनरेशन विल सफर फॉर इट, ठीक है। Two small children growing up without a father will have psychological issues. They will transfer it to their children. They will transfer it to their children. Minimum three generations are affected by this death. It's that costly. ठीक है? So once you are playing this game, आप कर रहे हो कर रहे हो कर रहे हो, over a period of time you realize कि you know you feel, some people start feeling कि मेरे को नहीं करना यार ये, मेरे को नहीं मर, मतलब I don't want to take this kind of chances anymore. So they leave यार, because the moment you start feeling like this, डर घुस गया ना अंदर, अगर डर घुस गया, मौत का डर आ गया, और इट मौत का डर बिकम्स बिगर देन द किक का ल्योर, ठीक है, एंड यू कंटिन्यू टू एग्जिस्ट इन द बटालियन, यू विल किल गेट समबडी किल्ड, बिकॉज ये गेम ऊपर चढ़ के खेली जाती है, ठीक है। अगर बाहर निकल रहे हो ठोकने के लिए तो यू बेटर बी बड़ी आउट देयर, हाफ कॉक जाओगे तो गोली फायर नहीं होगी, कोई ना किसी किसी ना किसी को गोली लग जाएगी, नुकसान हो जाएगा, ठीक है। तो ये है, यू आर राइट दैट यू नो इट्स नॉट, यू नो यू आर नॉट प्लेइंग पबजी आउट देयर, बिकॉज लॉट मेनी पीपल जस्ट नो दैट इट इज पबजी एंड इट इज लाइव बुलेट्स, इट इज मैटर ऑफ लाइफ एंड डेथ, एंड देयर इज नो टू क्वेश्चन व्हेन यू हैव गॉट कि जिंदगी में यार वो स्प्लिट ऑफ सेकंड, आई विल से नॉट इवन स्प्लिट, इट इज मोर देन स्प्लिट ऑफ सेकंड व्हेन यू आर बिफोर इवन यू आर लॉन्चिंग, so it affects your mental psychology, even affects when you are not there, it affects your preparation, it affects your you know focus, or operations mein jaate jaate it can have a very cascading domino effect and it will impact your team also, so I do understand that. Lot many people especially you know ladies out here and girls out here had been asking, I'm sure not ladies because it comes into our mind immediately, you know, lady cadets and lady officers, that I've pinned one question that not many girls have been asking, that why can't the girls join para SF, you know, why we don't have para, it's kind of you know so I thought, look, I parked this question and I told someone had me asked me personally even a message, I said look, I will not comment, let Vivek come and let Vivek tell that why it is not now, why we are not there and why it is not required now. So I'm just open to you that this question I pinned there, that Vandana has asked that, you know, why girls can't join para SF. Okay, it is not whether girls can join para SF or not. Okay, it is about what is para SF doing. This is not about male or female. This is about capability, ability to do what that job requires, right? So at present, the way our combat scenario is, जो काम हम अभी करते हैं उस काम में 15-15 दिन महीना महीना पहाड़ों में घूमना पड़ता है, ठीक है, इट्स ए हंटिंग पार्टी, वी आर हंटिंग, ठीक है। तो when the long hunt is going on and you are out there in बड़ी extreme conditions, we are carrying battle load, 30-30, 40-40 kg एक बंदा उठा रहा होता है, ठीक है, इतना एमुनेशन होता है, इतना बड़ी ग्रेनेड्स होते हैं, ये होता है वो होता है, बहुत यू नो थर्मल इमेजर्स, दिस दैट, सो मच ऑफ फकिंग लोड इज देयर, एंड दैट लोड यू आर कैरिंग इन हाई एल्टीट्यूड एंड यू आर शिटिंग पिसिंग फकिंग एवरीथिंग आउट देयर इन द फकिंग वाइल्ड यार, इन फ्रंट ऑफ योर मेन, यू नो, सो क्या बोलते हैं, दिस काइंड ऑफ थिंग, देयर वर टू लेडीज हु केम टू डू प्रोवेशन इन, दे कुड नॉट डू इट, We were open, आ जाओ, आ सकते हो, आ जाओ, कम, बट बी यहाँ पे फिर ओ मेरे को फीवर हो गया, मेरे को ये हो गया, मेरे को वो हो गया, वो नहीं होता यहाँ पे, वी आर रूथलेस, वी डोंट जज पीपल, आई डोंट केयर whether यू आर मैन और वुमन, what आई केयर इज कैन यू कैरी फकिंग 40 kgs, कैन यू फकिंग क्लाइंब फॉर बैंच ऑफ 7 डेज, कैन यू फकिंग बैंच ऑफ फकिंग किल विदाउट एनी फकिंग थॉट, कैन यू बैंच ऑफ बड़ी शिट इन फ्रंट ऑफ मी, Can you shit in front of me? Can you take a fucking piss in front of me? If you can't,
fuck off from here. Whether you are man or woman, I don't care. ठीक है, it's like that. Yeah. So it is not a question of man or woman only. And I'll say that way because it is what when you are there with this man, there is matlab your back, my back becomes one. It is absolutely. It is that close. It can be just two bodies, though. You think like what you said about your weapon, 6 months with the weapon. Same is goes with your team, with your squad out there. That everybody knows, you know, what if Vivek is blinking eye, if Jacob is blinking eye, what he's going through in his mind. It is that as and op requirement as such does not, you know, may not be the requirement, and it is not the right time. And what you said, we are open. It's always open. Mm-hmm. First off, and we will find ways of, you know, employing you. But are you ready? You know, and are you? We have got needs and all. So I think so. Nothing can go as blunt. What you have said that, you know, it is not. I'll say choice. It is. U.S. Special Forces nahi hai. This is not US Navy SEALs. This is fucking Indian Special Forces. They are hard fucking buggers. ठीक है? ये आए थे US Navy SEALs. Nothing against them, right? But they came to you know, to some place to train with us in high altitude. One entire bloody aircraft full of fucking mineral water. ठीक है? पूरा हवाई जहाज तो mineral water चाहिए था इनको. Because their stomach goes bad. They can't handle it. Simple as that. है ना, 10 meter पहाड़ में चढ़ेंगे, रुकेंगे, बिस्लरी का पानी बोतल चाहिए पीने के लिए. अरे कहां से मिलेगा ये सब ऑपरेशन में, कहां मिलेगा, ये नहीं मिलेगा. ठीक है, सो इट्स लाइक दैट. सो आर कंडीशंस इन विच वी ऑपरेट आर एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली वेरी वेरी रफ कंडीशंस. ठीक है, एंड इफ एंड टू हमारे यहाँ पे गलती माफी नहीं है, अनलाइक एनी अदर प्रोफेशन इन द वर्ल्ड, मे बी एक्सेप्ट प्रोबेबली डॉक्टर, आई डोंट नो, देन इवन डॉक्टर्स ऑल्सो नो. Our profession is the only profession in which if you create a fuck up, है ना, you will not, ऐसा नहीं है business में आपने fuck up मार दिया तो पैसे loss हो गए, है ना, नौकरी चली गई, ठीक है, ये वो हो गया. ठीक है, यहां पे आपने fuck up मार दिया, या तो आप मरोगे, या आपके साथ वाला मरेगा, या अपाहिज हो जाओगे. ठीक है, there is no male female वाला कोई system ही नहीं है कि भाई we don't want or we want or this or that. It right now the way things are, if a woman is there who can do what we are saying, you're fucking welcome, yaar. Please, aaiye, kariye volunteer. I say, you rightly said in corporates, the one mistake may be costing your bottom line, but in operations, the mistakes comes in body bags. So it is as simple as that can be. That blunt or that straight, I will say. Mar gaye to fir bhi theek hai. Mar gaye to fir bhi theek hai. Theek hai? To kai logon ko. You know, I have known people who have got bullets in their fucking stomach, shattered fucking spine. Okay? Ghar ja, now, you know, so many of we have seen. So if you get paralyzed, you get maimed, so it is worse than death. That's what I wanted to come one more thing, Vivek, because I think so the glory along with have a, you know, a darker end, which does not, nine para have got its glory and nine para have got its, you know, darker side of, you know, this pain and suffering with the troops out there. How is difficult, and how did you when and I'm saying that one operation may be successful, which it may be looking like, but at the same there may be 100 failures which have made you to be 100 times successful. So how difficult it is for you to, you know, have been for you to handling those failures, and what you want to say that how you can handle failures in life, especially whatever it may be, whether it is operation, whether seeing your fellow, your buddy, you know, with you, who has been, you know, eating, sitting and smoking with you and dying in front of you in your arms, or mental trauma or failures, anything. How do you handle those? I have never failed in my life. Never. No man, no operation, in whichever operation I have gone, I have never lost a man. No man has got shot. मेरे साथ जो बंदे चले उनको कभी गोली नहीं लगी, कभी नहीं, हम ठोक के ही आए. ठीक है, दैट इज अ फैक्ट. ठीक है, तो यू प्लान वेल यार, है ना, यू प्लान वेल एंड देन सी व्हाट इज व्हाट. ठीक है, तो यस, देर आर पीपल हु हैव डाइड एंड थिंग्स लाइक दैट, बट नॉट अ मैन ऑन माय टीम, नो वन. ठीक है, आई हैव मेड ओनली वन मिस्टेक इन माय लाइफ एंड दैट वाज द लास्ट ऑपरेशन आई डिड, आई लेफ्ट इट आफ्टर दैट. ठीक है, बट नोबडी डाइड. ठीक है, बट हाउ डू यू हैंडल फेलियर्स? फेलियर एंड सक्सेस लाइक दे से इज लाइक सीजंस, दे चेंज. ठीक है, दे कम एंड गो. डोंट बी अटैच टू दैट, बी अटैच टू योरसेल्फ.
ठीक है, देयर इज ओनली वन पर्पस टू लाइफ एंड दैट इज टू एक्सपेंड एनर्जी इन द डायरेक्शन यू वांट टू एक्सपेंड इट, दैट इज द पर्पस ऑफ लाइफ, मतलब इन माय माय दिस थिंग, ठीक है। क्या लेके आए हो, क्या लेके जाओगे, और ये भी नहीं पता जाओगे कब, ये पता है कि आए कब थे, ये नहीं पता जाओगे कब, ठीक है। सो थिंक स्मार्ट, थिंक लॉजिकली, अ लॉजिकल पर्सन विल नॉट प्लान टू फार अहेड, हिज प्रायोरिटी विल बी व्हाट ही फील्स लाइक डूइंग राइट नाउ, व्हाट ही वांट्स टू यू नो डेडिकेट हिमसेल्फ, हिज एनर्जी, वी आर ऑल एनर्जी राइट, वी आर पुट, वी चूज टू पुट आवर एनर्जी हियर, वी चूज टू पुट आवर एनर्जी देयर, यू डिसाइड वेयर यू वांट टू पुट योर एनर्जी एंड फॉलो इट थ्रू, ठीक है ना। कर्म वो करो जो करना ही फल लगे, ठीक है, मतलब दैट्स इट। आई टोटली एग्री एंड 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 आई थिंक सो कि दैट्स व्हाट मेड यू यू नो फॉलो योर पैशन, इवन लाइक आई लेफ्ट फोर्सेस, आई टुक अ आई विल से अ सेफर वे ऑफ यू नो गोइंग इन अ कॉर्पोरेट जॉब, अर्निंग अ वेल पेड यू नो जॉब एंड ऑल, बट लुक हियर व्हाट यू आर, व्हाट यू डिड and what you had been doing, and people have to follow you. I'm telling again, people just go Google Claw and see what they have been doing and what Vivek and his team has been doing, and that's what I'm just asking, that you know, you again you went on a different tangent when you know people coming out, you know, and doing live and but what you have been doing and I think so, that's what you are saying is about passion, what follow your passion. And so what, how, you know, you left in and out operations, always on adrenaline rush is there, always on the edge and all, how difficult it was, or how difficult, or how, you know, out of the world it was when you came out in the peace of the civil. It was out of this world. मैं ना जब पहली बार ऑप एरिया से उतरा था, first time I went into deep ops, I came out after one year and 8 months. I came back to civilization after 1 year and 8 months. I want to hold in your view. I just want to tell viewers, when he is saying deep ops, that means he had gone. He was there in the field. He did not came back to the battalion, to the center, out of the contact, on inside for 1.5 years. And we are paining, and we are sitting about 5 months of lockdown at our home, having TV, having Insta, having swiping left, swiping right, Tinder, cribbing news and everything, and what Vivek is saying, 1.5 years of deep ops. I want Vivek, just tell them what it is about, you know, life when you are there and how different and easy it is when people are. कुछ नहीं था, वहाँ बस अंधेरा था, ठीक है, जहाँ हम रहते थे वहाँ अंधेरा था, जनरेटर से लाइट चलती थी, पर वो तब था जब हम वापस अपने बंकर में आते थे, पर अदरवाइज बाहर तो इट वॉज द स्काई वॉज माई ब्लैंकेट, it was the sky was our blanket, theek hai, and to kya bolte hain telephone nahi tha, ye sab kuch nahi tha, internet kuch bhi nahi tha, nothing, no telephones, nothing, there was nothing, and radio communication hota tha back to base and things like that. So when I came out after 1 year and 8 months, mere ko yaad hai main gypsy chalate hue Vaishno Devi pahunche, Vaishno Devi ke niche है ना, जहां से वैष्णो देवी की चढ़ाई चलती है, ऑप एरिया से डी नट कर रहा था मैं, पलटन जा रहा था वापस, और वहां मैं पहुंचा, मेरे को तो शौक ही लग गया, इतने सारे लोग, लाइट्स, गाड़ियां, ये वो करके ना, तो मैंने जिप्सी पार्क की, बोनेट पे बैठा, सिगरेट जलाया, और आधा घंटा बैठ के मेरे पास लाइट देखी, लाइट, आई जस्ट लुक्ड एट लाइट्स एंड लुक्ड एट पीपल, इट वॉज अ शॉक, दैट वॉज देन. व्हेन आई लेफ्ट दी अगेन, जब मैंने स्पेशल फोर्सेस छोड़ा, तो व्हेन आई केम आउट, तो आई हैड अ बिट ऑफ अ टफ टाइम फॉर क्वाइट सम टाइम, मतलब 1.5-2 साल तक तो आई यूज टू फाइंड इट डिफिकल्ट टू गो इन टू क्राउडेड प्लेसेस, कि बिकॉज थ्रेट परसेप्शन लेवल्स आर एक्सट्रीमली हाई, इट गोज इन टू योर फकिंग डीएनए, ठीक है, कि कॉन्स्टेंटली यू आर इवेल्युएटिंग थ्रेट, कि कौन क्या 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 ऐसे करके, वो इवेल्युएशन चलता है, इट इज बिकम्स अ डिफॉल्ट मोड, थ्रेट परसेप्शन बिकम्स अ डिफॉल्ट मोड. तो गोइंग इन टू क्राउडेड प्लेसेज लाइक मेट्रोज या ये या वो कहीं भी होता था, तो मेरे को, मेरी एंजाइटी लेवल बढ़ती थी, बिकॉज हथियार भी नहीं है, ठीक है, और दूसरा ये होता था, पीपल आर वेरी एग्रेसिव, ठीक है, इन दिल्ली एंड ऑल पीपल आर वेरी एग्रेसिव, है ना, कोई धक्का मार देगा, कोई कुछ कर देगा, ठीक है, तो एंड है ना, कोई जबरदस्ती हॉर्न बजा रहे होंगे, है ना, दिस इज फकिंग वायलेंस गोइंग ऑन यार, ठीक है, तो इट इज जस्ट क्रेजी. So too much sensory, body input coming in, and people are aggressive, and you know, things like that. So
इट वॉज मेरे को एंजाइटी होना शुरू हो गया था बिकॉज आई फेल्ट लाइक रिएक्टिंग. ठीक है कि अगर किसी ने धक्का मार दिया या किसी ने ऐसे करते मेरा मिसबिहेव कर दिया या कुछ कर दिया तो मेरे को लगता था यार मैंने इसको मार दिया था जान से मर जाएगा यार बिकॉज आई एम हैबिचुअल ऑफ किलिंग. ओके हम लोग कोई किसी को पंच मारने के लिए थोड़ा ना जाते थे हम लोग तो ठोकते थे लोगों को. वी यूज टू किल वी आर नॉट वी वर वी आर अ फोर्स व्हिच इज मेंट टू किल एग्जीक्यूट. ठीक है तो हथियार छोड़ के बाहर आ गया हूं पर इंस्टिंक्ट तो वही है अगर मैं लड़ूंगा तो मैं जान से मार दूंगा इसको. ठीक है तो मेरे को ये डर भी रहता था अगर मैंने रिएक्ट कर दिया तो. ठीक है तो एंजाइटी एंजाइटी एंड देन क्या बोलते हैं डिफॉल्ट मोड बहुत चल रहा था. एंड देन जैसे किसी भी रेस्टोरेंट में बैठा हूं बार में बैठा हूं या है ना कहीं भी तो आई ऑलवेज यूज टू सिट वेयर नोबडी कैन बी बिहाइंड मी विद माय बैक टू द वॉल एंड यू नो दरवाजा मेरे सामने होता था कि यहां से साला निकलना पड़े तो टक करके यहां से निकल जाऊं. सो इट वॉज टफ. धीरे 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 करके आई लर्न टू रिलैक्स आई केप्ट टॉकिंग टू माई सेल्फ चल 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 करते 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 सो अभी यहाँ पे हूँ अभी काफी ठीक हो गया. गुड गुड आई थिंक सो यू आर लविंग योर पैशन एंड यू आर सेइंग एंड समबडी रोट दैट कि साहब यू नो किससे डर नहीं लगता है हॉर्न से डर लगता है गोली से डर नहीं लगता साहब हॉर्न से डर लगता है साहब. बिल्कुल इट इज इनक्रेडिबल. आई थिंक सो वी हैव कपल ऑफ मिनट्स ओनली लेफ्ट आउट हियर एंड And again, lot many of people have been asking about surgical strike. It's new for them, and for you it is, you know, यार ये जब आया है जब तो मैं बाहर आ गया था अभी तो you know जो होता है पर्दे के पीछे वो बहुत कुछ होता है जनाब. So any comment on that? Nothing यार it was अभी भाई पहली बात तो यार such kind there is a reason why operations are not told and there is a reason why operations are told. So this operation needed to be told, so it was told to people. There are thousands of operations like this which are not told to people. Yeah, na? It's simple as that. So वो वो तो है काम चलता रहता है यार काम चलता रहता है. So any fantastic operation done. Sorry. What I'm saying is we have got youngsters, lot many youngsters who are aspiring. Even you know they aspire for they talk lot many questions about SF, para SF and all. But still they need to I tell them that still you need to either you need to join in ranks or you need to you know join through NDA or clear and first become you know wear uniform then you talk about para SF NSG you know SFF or otherwise anything whatever it is. But what I'm asking is what you know any message to these youths. Look, para SF is there, fitness is there, but the what do you want to say? I think so about you. I talk a lot. Dharam has joined today in my course mate Captain Dharam is also there. He joined and he also inspires people. But people are mad to listen to you. You know, and whatever you are saying, I'm thinking it will leave a lot of impact. So any message to these youngsters out there? Yeah. क्या बोलते हैं? Like I said in the beginning, ठीक है? ये para SF and all, it is a state of mind. It is about specialization. Be a specialist. Whatever you do in your life, be a specialist. ठीक है? जो भी काम करो यू नो आई टेल यू समथिंग यू नो पीपल दे नो सो एंड सो इज स्पेशल स्पेशल फोर्सेस है ना स्पेशल राइट सो दिस वर्ड स्पेशल व्हाट इज दिस स्पेशल वर्ड यार एवरी ह्यूमन बीइंग ऑन दिस प्लेनेट इज स्पेशल एंड आई टेल यू व्हाई. ठीक है ऐसा है ना कि इफ यू जस्ट लुक एट योरसेल्फ है ना ठाकुर अ पर्सन हु लुक्स लाइक यू थिंक्स लाइक यू टॉक्स लाइक यू बिहेव्स लाइक यू हैज द सेम पेरेंट्स लाइक यू right same fucking dna like you same fucking environment like you same memories like you has never ever happened before in the history of humanity and the in the eternity of time Nirmit Thakur who looks exactly like this with the same fucking experience will never ever ever happen again right so what does that mean it means you are fucking special yaar it means you are fucking special and everybody is special that is the fuck up with this There's a fuck up with this world. Ki everybody is comparing themselves with other people. Everybody wants to become something like the other person. It is a waste of time. It is a waste of energy. It is the most tragic thing that to see in this world that people are trying to become like other people. Fucking be yourself. ठीक है? That is all. It does not take you know by यार क्या बोलते हैं special forces में जाके ऐसा नहीं है कि उन्होंने हमें कुछ बना दिया हम थे यार ठीक है हम थे ऐसे ही थे ठीक है वहां जाके उन्होंने हमें ट्रेन किया
पर स्पिरिट तो नहीं बदली ना, स्पिरिट तो वही है यार, स्पिरिट सिखाई नहीं जा सकती, स्पिरिट इज प्योर टू यू एंड यू मस्ट लिव योर लाइफ बाय योर स्पिरिट